السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. ومن يطيع الرسول فقد اطاع الله. ساری تعریف اللہ تعالیٰ کے لیے ہے جو رحمان ہے، جو رحیم ہے، جو حی القیوم ہے، جو زندگی کا دینے والا ہے اور موت کا دینے والا ہے. کروڑوں درود ہمارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. آپ تمام لوگوں کو آج کے عنوان کے بارے میں معلوم ہے کہ محبت رسول آج کا عنوان ہے. انشاءاللہ میں کوشش کروں گا احادیث کے حساب سے کہ صحابہ اکرام آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کس طریقے سے محبت کیا کرتے تھے. اور آج ہم تمام لوگوں کا کیا حال ہے اور ہم لوگ کس طریقے سے اپنی زندگی گزار رہے ہیں، اس کے اوپر بھی میں نظر ڈالنے کی کوشش کروں گا. میری اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو یہاں پر جمع ہونے کے لیے قبول کرے. اور جیسا کہ حدیث میں آتا ہے، بار بار میں اس بات کا ذکر کرتا ہوں اس حدیث کا، کہ حدیث میں آتا ہے کہ جہاں پر اللہ کا ذکر ہوتا ہے وہاں پر زمین سے لے کے آسمان تک فرشتوں کی جھرمٹ جمع ہو جاتی ہے. اور اللہ تعالیٰ کو معلوم ہونے کے باوجود اللہ تعالیٰ فرشتوں سے پوچھتے ہیں کہ بتاؤ کہ میرے بندے کیا چاہتے ہیں. فرشتے کہتے ہیں، اے اللہ، آپ کے تمام بندے جنت چاہتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان فرشتوں کو گواہ رکھ کے کہتا ہے کہ تم لوگ گواہ رہنا، میں نے ان تمام کو جنت دے دی، کہہ رہے ہیں. پھر اللہ تعالیٰ فرشتوں سے پوچھتے ہیں کہ بتاؤ کہ میرے بندے اور کیا چاہتے ہیں. فرشتے کہتے ہیں، اے اللہ، آپ کے یہ تمام بندے مغفرت چاہتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان فرشتوں کو گواہ رکھ کے کہتا ہے کہ تم لوگ گواہ رہنا، میں نے ان تمام کی مغفرت کر دی، کہ میرے اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم تمام کو یہاں پر جمع ہونے کے لیے ہم تمام کو جنت بھی دے دے اور ہم تمام کی مغفرت کرے، آمین. میرا عنوان ہے محبت رسول. حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ کس طریقے سے محبت کیا کرتے تھے. ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے، ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میں تھے، تبلیغ کر رہے تھے دین اسلام کی. تو ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بہت مارا گیا، بہت پیٹا گیا، یہاں تک کہ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ زخمی ہو گئے اور زخمی ہو کے بے ہوش ہو گئے. جب آپ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بے ہوش ہو جاتے ہیں، اپنی ماں کی گود میں ہوتے ہیں، جب انہیں ہوش آتا ہے تو ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے ہی اٹھتے ہیں، اٹھ کے پوچھتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کیسے ہیں. تو ماں کہتی ہے کہ ابوبکر، تم تو زخمی ہو،
कुछ देर आराम कर लो, मैं तुमको बाद में बताऊंगी। तो वो बेचैन हो जाते हैं, कहते हैं कि नहीं, मुझे बताओ कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे हैं। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आपको दारुल अरकम में ले जाया जाता है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आप जब देखते हैं उसके बाद आप इत्मीनान महसूस करते हैं। तो सहाबा इकराम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेपनाह मोहब्बत किया करते थे, और जैसे ही हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी बात का हुक्म देते उसकी इताअत करते, कोई भी बात का हुक्म देते तो जब का जब उसके ऊपर अमल करते। समियाना व अताना, जब भी कोई हुक्म होता सुनते और उसके ऊपर इताअत करते, अमल किया करते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मर्तबा खुतबा दे रहे हैं, खुतबा देते देते अल्लाह के नबी देखते हैं कि कोई ठहरे हुए हैं, तो अल्लाह के नबी हाथ के इशारे से कहते हैं कि बैठ जाओ, हाथ के इशारे से और अपनी ज़बान से कहते हैं कि बैठ जाओ। तो अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अभी मस्जिद में दाखिल होना चाहते हैं, जैसे ही उनके कान में आवाज़ आती है बैठ जाओ, अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला चप्पलों के पास बैठ जाते हैं। जब तक खुतबा ख़त्म नहीं होता वो वहीं पे बैठे हुए रहते हैं। खुतबा ख़त्म होने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला से पूछते हैं कि आप हमेशा सामने रहते हैं, आज क्या बात है कि आप पीछे थे, आज मुझे नज़र नहीं आए। तो अब्दुल्ला बिन मसूद कहते हैं, अल्लाह के नबी, आपने जब बैठ जाओ का हुक्म दिया था, जैसे ही आपने मुझे बैठ जाओ कहा कि मैं बैठ गया, तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि मैंने किसी और को कहा था। तो अब्दुल्ला बिन मसूद कहते हैं, अल्लाह के नबी, मेरे कानों में आवाज़ आई बैठ जाओ, इसीलिए मैं बैठ गया। इस तरीके से सहाबा इकराम प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत किया करते थे। खुबैब रज़ी अल्लाह तआलान के बारे में आता है कि खुबैब रज़ी अल्लाह तआलान दीन इस्लाम के लिए बहुत ज़्यादा क़ुरबानियाँ दिए, और खुबैब रज़ी अल्लाह तआला को जब फांसी पे लटकाया जा रहा था और उनको अज़ियतें दी जा रही थी, फांसी पे लटकाने के बावजूद उनको भाले से उनके जिस्म को काटा जा रहा था, काटते काटते किसी ने कहा, खुबैब, अगर तुम्हारी जगह मोहम्मद को ला के खड़ा कर दिया जाए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, तुमको हटा के यहाँ पर मोहम्मद को खड़ा कर दिया जाए तो कैसा महसूस होगा। खुबैब रज़ी अल्लाह ताला कहते हैं कि मेरे नबी को फांसी और अजियत की दूर की बात है, मेरे नबी के पैर में अगर कांटा भी चुभ जाए खुबैब को मंजूर नहीं है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए हम फांसी पे चढ़ना गवारा कर लेंगे, हमारे जिस्म के टुकड़े टुकड़े हो जाए तो मैं गवारा कर लूँगा, लेकिन मेरे नबी के पैर में कांटा भी चुभ जाए खुबैब को गवारा नहीं है। खुबैब रज़ी अल्लाह ताला ने इस तरीक़े से प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते थे। फिर आपको सूली पे चढ़ा दिया गया और आपकी ज़िंदगी ले ली गई। एक मरतबा मस्जिद नबवी में एक औरत हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आती है अपनी लड़की को लेके। उस लड़की के हाथों में कंगन होते हैं, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो कंगन को देख के उस औरत से पूछते हैं कि क्या तुम इस कंगन की ज़कात देती हो। तो वो औरत कहती है, अल्लाह के नबी, मैं इस कंगन की ज़कात नहीं देती। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि क्या तुम्हें गवारा होगा कि जब क़यामत बरपा होगी, जब हिसाब किताब होगा, तो ये कंगन को आग के कंगन बना के पहनाया जाए तो क्या तुम्हें गवारा होगा। तो वो कहती हैं, अल्लाह के नबी, नहीं, मुझे गवारा नहीं है। जैसे ही अल्लाह के नबी ये कहते हैं, वो औरत अपनी लड़की से अपने हाथों से कंगन उतारती है, उतार के हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ को दे देती है और कहती है, अल्लाह के नबी, ये कंगन अल्लाह और उसके रसूल के लिए है। अल्लाह के नबी
जैसे ही कहते हैं वो कंगन उतार के दे देती है। इस तरीके से औरतें भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत किया करती थी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखते थे कि जब औरतें नमाज के लिए आती तो बीच रास्ते में से औरतें आया करती थी, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म जारी किया कि औरतों को जब नमाज के लिए आती हैं औरतें तो उन्हें बाजू से आना चाहिए। जैसे ही ये हुक्म नाफिज हुआ, औरतें इतने बाजू से आना शुरू कर दी कि उनके कपड़े दीवारों को लगते और कुछ कपड़ों को खराश भी आ जाती, कुछ कपड़े फट भी जाते, लेकिन औरतें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म की इतनी इताअत करती कि वो बिल्कुल दीवार से आती। लोग देखते कि औरतों के कपड़े फट रहे हैं लेकिन वो दीवार से आया करती थी। आजकल हमारे पास क्या माशरा हो चुका है दोस्तों। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज के लिए औरतों को बाजू से आने का हुक्म दिया तो औरतें उस हुक्म पे समीअना व अताअना, जैसे ही सुनी उसके ऊपर अमल करना शुरू कर दी। लेकिन आजकल हमको देखने में आता है कई हमारे माँ और बहनें पर्दे का ख्याल नहीं करती और बाजारों में इस तरीके से आज घूम रहे हैं, उससे हालात बिल्कुल ख़राब हो रहे हैं। लेकिन हमारे माशरे में पर्दे की पाबंदी नहीं हो रही है। मैं गुजारिश करूंगा अपनी माँ और बहनों से कि पर्दे की पाबंदी करें और हम लोगों को पैगाम पहुँचाए कि हम नबी के हुक्म से कितनी मोहब्बत करते हैं। हम सिर्फ नबी की ज़ात से मोहब्बत नहीं करते, हम नबी की बात से भी मोहब्बत करते हैं। मोहब्बत के माने सिर्फ बात से मोहब्बत करना नहीं है या सिर्फ ज़ात से मोहब्बत करना नहीं है। देखने में आता है कि कई नौजवान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कुछ सुनते हैं या उनकी बेइज्जती के कलमात को ये निकालता है या हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कहीं कुछ गलत सलत होता है तो नौजवान बाहर निकल जाते हैं अपनी जानों का नजराना देने के लिए, रोड पे उतर आते हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात से मोहब्बत कर रहे हैं लेकिन ऐसा देखने में आता है बात से मोहब्बत नहीं करते। फिर वो नौजवानों के चेहरे पे देखने में आता है उनके चेहरों पे दाढ़ी नहीं होती। अगर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करना है तो उनकी जात से भी मोहब्बत करना है और उनकी बात से भी मोहब्बत करना है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाचा कई मर्तबा जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर हमला होता या हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुछ बुरा भला कहा जाता तो आपके चाचा आ जाते। जो अबू तालिब जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाचा थे, इस्लाम कबूल नहीं किए। अबू तालिब ने इस्लाम कबूल नहीं किया लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात से मोहब्बत करते थे। जब भतीजे के लिए कुछ होता तो वो सामने आ जाते, लोगों से डिफेंड करते, कहते कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अगर कुछ हो जाए तो मैं सामने आऊंगा, उसको रोकूंगा। लेकिन जब बात की बात आती आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते कि ऐ चाचा कलमा पढ़ लीजिए, तो अबू तालिब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात का इनकार कर देते, वो कलमा नहीं पढ़ते। यहाँ तक के चाचा को कहा गया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करीब जाके बोले ऐ चाचा कम से कम मेरे कान में कलमा पढ़ दीजिए। बेचैन हो गए अल्लाह के नबी, लेकिन चाचा कलमा नहीं पढ़े। तो वो सिर्फ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात से मोहब्बत करते थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात से मोहब्बत नहीं करते थे। तो आज हमको देखने में आता है कई नौजवान हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कुछ गलत गैर बात होती या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत में कुछ कमी की जाती या कुछ हो जाता तो नौजवान सड़कों पर निकलते हैं, अपनी जान देने के लिए तैयार हैं।
और कुछ होता है तो और भी जुलूस निकाले जाते हैं, लेकिन देखने में आता है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत उनके चेहरों पर नजर नहीं आती। तो हमको दोनों से मोहब्बत करना है दोस्तों, बात भी सुनना है और उनकी जात से भी मोहब्बत करना है। जो हुक्म हमको आया है उसके ऊपर हम तमाम लोगों को अमल करने की जरूरत है। जैसा कि अभी अभी कहा गया कि मस्जिद क़िबलतैन में जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज अदा कर रहे थे, जैसे ही क़िबले का हुक्म हुआ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना चेहरा मक्के मुकर्रमा की तरफ फेर लिए। जैसे ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना चेहरा फेरा, सारे सहाबा इकराम ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा और सारे सहाबा इकराम ने भी अपना चेहरा मक्के की तरफ फेर लिया, काबतुल्लाह की तरफ। यह मोहब्बत किया करते थे। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि शराब हराम हो चुकी है। मदीने की गलियों में लोग देखे कि जैसा ही हुक्म हुआ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शराब को हराम कर दिया। कई सहाबा भारी शराब अपने होठों तक ले जाना चाहते थे, जैसे ही हुक्म मिला कि शराब को हराम कर दिया गया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में इताअत में सारे सहाबा ने अपनी शराब को फेंक दिया। और देखा गया कि मदीने की गलियों में शराब पानी की तरह बहाई गई। इस तरीके से सहाबा इकराम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म मानते थे। राबिया असलमी रजी अल्लाह ताला के बारे में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछते हैं, ऐ अल्लाह के नबी, मैं आप हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम राबिया असलमी से पूछते हैं कि तुम्हारी कुछ ख्वाहिश है तो बताओ, मैं तुम्हारी ख्वाहिश पूरी करना चाहता हूँ। राबिया असलमी रजी अल्लाह ताला कहते हैं, ऐ अल्लाह के नबी, मुझे कुछ ख्वाहिश नहीं है, मेरी एक ही ख्वाहिश है अल्लाह के नबी, मैं आपके साथ जन्नत में मैं आपके साथ रहना चाहता हूँ। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं, ऐ राबिया, अगर तुम मेरे साथ जन्नत में रहना चाहते हो तो तुम ज्यादा से ज्यादा सिजदों का एहतमाम करो, तुम ज्यादा से ज्यादा नवाफिल पढ़ा करो। अगर तुम ज्यादा नवाफिल पढ़ोगे तो इंशाल्लाह तुम मेरे साथ जन्नत में रहोगे। और एक सहाबी रसूल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते हैं, कहते हैं, अल्लाह के नबी, जब तक मैं आपको नहीं देखता मैं बेचैन हो जाता हूं। ऐ अल्लाह के नबी, जब तक मैं आपका दीदार नहीं करता मेरी हालत बेचैन हो जाती है, मैं भाग के आपके पास आता हूं, जब मैं आपका दीदार करता हूं अल्लाह के नबी तो मुझे चैन और सुकून आता है। अल्लाह के नबी, ऐ अल्लाह के नबी, जब आप जन्नत में जाएंगे तो आपका दर्जा बुलंद होगा और हम कम दर्जे में रहेंगे। ऐ अल्लाह के नबी, हमको आप जब मुझे आपका दीदार करना होगा तो मैं क्या करूं, क्योंकि आपका दर्जा बुलंद होगा, हम आपके साथ नहीं रहेंगे जन्नत में, हम कम दर्जे की उसमें रहेंगे, फिर आपका दीदार करना पड़ेगा तो मैं क्या करूं। तो जैसे ही वो पूछते हैं अल्लाह ताला आयत नाजिल कर देता है और अल्लाह ताला कहते हैं उस आयत में, जो मेरे रसूल की इताअत करेगा वो शहदा में रहेगा, सालेहीन में रहेगा और अच्छे लोगों के साथ रहेगा। वो नबियों के साथ, शहदा के साथ और सालेहीन के साथ रहेगा। अल्लाह ताला आयत नाजिल कर देते हैं तो इससे पता चलता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो इताअत करेंगे इंशाअल्लाह शहदा और सालेहीन के साथ में रहेंगे। तो जैसे ही आयत नाजिल होती है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो सहाबी के सामने आयत सुना देते हैं। तो इसीलिए हम तमाम लोगों को क्या करना है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करना बहुत ज़रूरी है। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मक्के से मदीना रवाना हो रहे थे।
हिजरत का मामला था, जब हिजरत कर रहे थे गारे सूर में, आप दोनों गारे सूर के करीब पहुंच गए तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले गार में जाना चाह रहे थे, तो अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रोक देते हैं, कहते हैं अल्लाह के नबी पहले मैं जाऊंगा फिर उसके बाद आप जाइए। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला पहले गार में जाते हैं और जाके गार में साफ सफाई करते हैं, फिर उसके बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आने के लिए कहते हैं। यानी इतना मोहब्बत सहाबा इकराम करते थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुछ उजुर ना आए, उनको धक्का भी नहीं लगना बल्कि उनकी ख्वाहिश होती थी। इस तरीके से सहाबा इकराम रजी अल्लाह तआला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत किया करते थे। हम तमाम लोगों को भी इसी तरीके से मोहब्बत करना है। दोस्तों, आज हम लोग देख रहे हैं कि हम पांच वक्त की नमाजों की पाबंदी नहीं करते। देखने में आता है कई मर्तबा हम देखते हैं कि फजर की नमाज को जब हम जाते हैं तो हमारी मसाजिद आज खाली नजर आती है। क्या मामला है? हम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती होने के बावजूद हम नमाजों की पाबंदी नहीं करते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो तोहफा दिया गया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कम से कम पांच वक्त की नमाज मेरी उम्मत अदा कर लेगी, तो अल्लाह ताला ने कहा था ऐ अल्लाह के नबी अगर आपकी उम्मत पांच वक्त की नमाजों की पाबंदी करेगी तो हम उसको 50 नमाजों का सवाब देंगे। लेकिन उसके बावजूद हम लोग पांच वक्त की नमाज की आज पाबंदी नहीं कर रहे हैं। दोस्तों, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हम लोग इताअत नहीं कर रहे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मेरे आंखों की ठंडक नमाज है और मोमिन की मेराज नमाज है, उसके बावजूद हम लोग नमाजों का एहतमाम नहीं करते, हम लोग मसाजिद को नहीं जाते और हम लोग सुन्नतों पर अमल नहीं करते। हम तमाम लोगों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पे अमल करना बहुत ज़रूरी है। क्यों ज़रूरी है? क्योंकि अगर हमको जन्नत चाहिए तो इताअत ज़रूरी है प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। कुरान क्या कहता है? वमन युतिअर रसूल फ़कद अता अल्लाह, जिसने मेरे रसूल की इताअत की, अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं कि उसने मेरी इताअत की। तो हमको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करना ज़रूरी है। एक मरतबा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज अदा कर रहे हैं, नमाज अदा करते वक्त जिब्रील अमी आए, आके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि ऐ अल्लाह के नबी आपके जूते पे गिलाजत लग गई है। जैसे जिब्रील अमी कहते हैं कि आपके जूते पे गिलाजत लग रही है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज के दौरान अपने जूते उतार देते हैं। जैसे ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जूते उतारते हैं, सहाबा इकराम देखते हैं और सहाबा इकराम भी देख के अपने जूतों को उतार देते हैं। जैसे ही नमाज ख़त्म होती है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि मैंने जूते इसलिए उतारे थे कि मेरे जूतों पे गिलाजत लग गई थी, आप लोगों ने जूते क्यों उतारे? तो सहाबा इकराम कहते हैं अल्लाह के नबी हमने देखा कि आपने जूते उतार दिए, आपकी इताअत में हमने भी जूते उतार दिए। इस तरीके से सहाबा इकराम प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते थे और इताअत करते थे। दोस्तों, आज हम लोग इताअत नहीं करते, हम लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पे नहीं चलते, हमारे चेहरों पे दाढ़ी नहीं होती और हमारा कपड़ा टखनों के ऊपर नहीं होता। हम लोग हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फॉलो करने के बजाय आज कई नौजवान हीरोज को फॉलो कर रहे हैं, फिल्म इंडस्ट्री के लोगों को फॉलो कर रहे हैं। ये दुनिया कितने दिन की है दोस्तों? कितने साल हमको जीना है? कोई 50 साल जीगा, कोई 60 साल जीने वाला है, कोई 22 साल, कोई 18 साल, नहीं मालूम किसकी उम्र कितनी है, लेकिन आखिरत की जो जिंदगी है वो जिंदगी हमेशा के लिए कायम रहने वाली जिंदगी है। लेकिन हम लोग सिर्फ दुनिया के लिए जी रहे हैं,
एक मरतबा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम से कहा कि तुम लोगों को मालूम है सबसे अक्लमंद शख्स कौन है और सबसे बेवकूफ़ शख्स कौन है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा ने कहा, अल्लाह के नबी आप बेहतर जानते हैं और अल्लाह जानता है, हमको नहीं मालूम। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, सबसे अक्लमंद शख्स वो है जो आखिरत की तैयारी में लग जाता है और अपनी मौत को याद रखता है, वो सबसे अक्लमंद शख्स है। और सबसे बेवकूफ़ शख्स वो है जो अपनी मौत को भूल जाता है और दुनियादारी में लगा हुआ रहता है, वो सबसे बेवकूफ़ शख्स है। बोले तो हम लोगों को फैसला करना है कि अगर हम अक्लमंद हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस तरीके से कहा कि आखिरत की तैयारी करने वाला शख्स अक्लमंद होता है, तो अगर हम अक्लमंद हैं तो हमको आखिरत की तैयारी करना है। दोस्तों, जिस तरीके से सहाबा इकराम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते थे, इताअत करते थे, जैसे ही हुक्म आता निकल के चले जाते थे। हंजला रजी अल्लाह ताला अन के बारे में आता है, मशहूर सहाबी गुजरे हैं, हंजला रजी अल्लाह ताला अन का रात में निकाह होता है। निकाह होने के बाद सुबह सुबह हुक्म होता है, अलग सुबह या आधी रात के बाद हुक्म होता है कि जिहाद के लिए जाना है, जंग के लिए जाना है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म आ जाता है। जैसे ही हंजला रजी अल्लाह ताला अन के कानों में ये रकत पड़ती है, हंजला रजी अल्लाह ताला अन बगैर गुसूल किए के उस जिहाद में शामिल हो जाते हैं, उस जंग में शामिल हो जाते हैं और लड़ते हैं, लड़ते लड़ते शहीद हो जाते हैं। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नाशों को देखा जाता है, सहाबा इकराम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहते हैं, ऐ अल्लाह के नबी, हंजला की नाश से पानी बह रहा है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा इकराम से कहते हैं कि हंजला का निकाह रात में हुआ था और हंजला को जैसे ही पता चला कि जिहाद के लिए जाना है, जंग के लिए जाना है, हंजला बगैर गुसूल किए के इस जंग में शामिल हो चुके थे और हंजला बगैर गुसूल किए के शहीद हो गए। हंजला की नाश से इसलिए पानी बह रहा है कि हंजला का गुसल फरिश्ते दे रहे हैं। हंजला का गुसल फरिश्तों ने दिया। सहाबा इकराम ने देखा कि हंजला की नाश से पानी बह रहा है। इस तरीके से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा इकराम मोहब्बत करते थे, जैसा ही हुक्म सुनते चले जाते थे। क्या आज हमारे पास ये कैफियत है दोस्तों? क्या हम आज इतना सुन्नतों पे अमल कर रहे हैं? क्या इतना हम प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते हैं? क्या हम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए आज ईसार कर रहे हैं? जो दीन हमको दिया गया, क्या हम आज अपने वक्त में से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हमारे अल्लाह के दीन के लिए क्या हम आज वक्त निकालते हैं? हुजूर की मोहब्बत में क्या हम दावत का आज काम कर रहे हैं? नहीं कर रहे हैं। हर आदमी अपनी अपनी जिंदगी में मशगूल हो चुका है। अगर कोई बिजनेस करता है तो वो सुबह से लेकर रात तक बिजनेस में मशगूल रहेगा, लेकिन दीन के काम के लिए वो वक्त नहीं निकाल रहा है। अगर कोई पढ़ाई में लगा हुआ है, स्टूडेंट है, तो वो अपनी पढ़ाई में मशगूल है, सुबह से लेकर रात तक मशगूल है, वो पढ़ाई में लगा हुआ है लेकिन दीन के लिए वक्त नहीं निकालता। अगर कोई और काम में मशगूल है तो वो सुबह से लेकर रात तक अपने कामों में मशगूल है, हम दीन के लिए वक्त नहीं निकाल रहे हैं। लेकिन आज हालात बदल चुके हैं दोस्तों, हमको अपना मुहासिबा करना है। हम खबर के करीब जा रहे हैं और हमारे हालात बिल्कुल बदल रहे हैं। अगर अपने ईमान को मजबूत नहीं करते, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत नहीं करते, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात जो हमको बताए गए हैं उस पर अगर हम अमल नहीं करेंगे, हदीस में आता है कि अगर हमारा ईमान कमज़ोर हो जाएगा
हम अमल पैरा नहीं होंगे तो तीन तरीके से हमारे ऊपर अजाब को नाजिल कर दिया जाएगा। पहला अजाब जालिम कौमों को हमारे ऊपर मुसल्लत कर दिया जाएगा। आज हम और आप देख रहे हैं कि कौन सी कौम हमारे ऊपर मुसल्लत है और हमारे ऊपर कितने चीजें हो रही हैं। सिर्फ हम आह व बका कर रहे हैं लेकिन कुछ कर नहीं सकते। क्यों? क्योंकि हमारा ईमान मजबूत नहीं है। जैसा कि हुक्म आया है कुरान में, वातसिमु बिहब्लिल्लाही जमीआ, अल्लाह ताला की रस्सी को मजबूती से थाम लो, लेकिन हम मजबूती से थामे हुए नहीं है। इसीलिए हमको मार पे मार पड़ रही है। क्या हुक्म है? अगर तुम फिर जाओगे, अगर तुम पाबंद नहीं रहोगे, पहला अजाब जालिम कौमों को तुम्हारे ऊपर मुसल्लत कर दिया जाएगा, दूसरा अजाब आसमान से बारिश को रोक दिया जाएगा, और तीसरा अजाब अचानक तुमको हलाक कर दिया जाएगा। हम सोच में भी नहीं रहेंगे कोई भी ऐसा अजाब आएगा। अजाब जलजले के झटकों से भी आ सकता है, अजाब अचानक हलाकत का कोई बीमारी से भी आ सकता है, और मैं कहता हूं अचानक हलाकत इनकाउंटर से भी हो सकती है, अचानक हलाकत भी हो सकती है, कुछ खाने से भी आजकल हलाकत हो रही है। दादरी का वाकया आप तमाम लोगों को मालूम है किस तरीके से हलाक कर दिया गया। क्या आज आप और हम कुछ कर सकते हैं? क्योंकि हमारा ईमान मजबूत नहीं है, इसीलिए हमारे ऊपर अजाब आ रहा है। हमारे ईमान को मजबूत करने की जरूरत है। 313 सहाबा जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते थे, सारे के सारे सहाबा जंगे बदर में आए और इनका ईमान इतना मजबूत था, वो लड़े, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते थे, इसलिए हमको फतेह नसीब हुई थी। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब खैमे में चले गए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे की हालत में थे, तो जाके अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उठाते हैं, सजदे की हालत से उठा के कहते हैं, अल्लाह के नबी हम आपके साथ हैं, ऐ अल्लाह के नबी हम आपके लिए जान देने के लिए आए हैं, ऐ अल्लाह के नबी हम मूसा अलैहिस्सलाम की कौमों में से नहीं है, अल्लाह के नबी हम आपके लिए जान देने के लिए तैयार हैं। हौसला दिलाया अबू बकर सिद्दीक ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। हौसला दिलाने के बाद मारका हुआ और फतेहयाब 313 सहाबा की टुकड़ी फतेहयाब हुई, हजारों लोगों को हमने शिकस्त दे दी। क्यों? क्योंकि हमारा ईमान मजबूत था। सहाबा इकराम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से टूट के मोहब्बत करते थे, अपनी जानों से ज्यादा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत किया करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वजू के पानी को नीचे नहीं गिरने देते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लुआब दहन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब थूकते थे, थूक को भी सहाबा इकराम लिया करते थे। लेकिन हम क्या हो चुके हैं दोस्तों? करोड़ों की तादाद में आज हम लोग हैं, हमारे ऊपर जुल्म हो रहा है, लेकिन हम लोग अपने ईमान की कमजोरी की वजह से आज हम पीछे हैं। अब्दुर्रहमान बिन अबू बकर रजी अल्लाह ताला अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला के साथ बैठे हुए हैं। अब्दुर्रहमान बिन अबू बकर बाद में ईमान लाए थे, अपने अब्बू के साथ बैठे हुए हैं, अबू बकर सिद्दीक बैठे हुए हैं, अब्दुर्रहमान बिन अबू बकर बैठे हैं, खा रहे हैं। खाते खाते अब्दुर्रहमान बिन अबू बकर अपने अब्बू से कहते हैं, ऐ अब्बू जान, जब बदर का मारका हुआ कई मर्तबा आपकी गर्दन मेरी तलवार के नीचे आई। कौन कह रहे हैं? अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला के बेटे अब्दुर्रहमान बिन अबू बकर, जो इस्लाम नहीं लाए थे पहले, बाद में इस्लाम लाए, खाना खाते वक्त अपने वालिद से कह रहे हैं, अय अब्बू जान, कई मर्तबा बदर के मारके में आपकी गर्दन मेरी तलवार के नीचे आई, लेकिन मैंने आपको ये सोच के छोड़ दिया कि आप मेरे अब्बू हैं, इसीलिए मैं आपको छोड़ दिया। बोले अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अपने बेटे की तरफ देखते हुए कहते हैं, ऐ अब्दुर्रहमान, अच्छा हुआ
कि तुम्हारी तलवार के नीचे मेरी गर्दन आई, तुम छोड़ दिए। अच्छा हुआ अगर मेरी तलवार के नीचे अब्दुल रहमान तुम्हारी गर्दन आती तो मैं ये नहीं सोचता कि अब्दुल रहमान मेरा बेटा है, मैं ये सोच के तुम्हारी गर्दन मार देता, ये मेरे नबी का दुश्मन है, मैं ये सोच के तुम्हारी गर्दन मार देता। बोले अब्दुल रहमान अच्छा हुआ कि मेरी तलवार के नीचे तुम्हारी गर्दन नहीं आई, मैं ये नहीं सोचता कि तुम मेरे बेटे हो, मैं ये सोचता कि मेरे नबी का दुश्मन है और मैं एक ही वार में तुम्हारी गर्दन निकाल लेता। ये मोहब्बत थी दोस्तों। इतना टूट के सहाबा इकराम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चाहते थे, लेकिन आज हमारा मामला कुछ और है, हम लोग नहीं चाहते। यहां तक के बच्चे तक, उस दौर के बच्चे भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत किया करते थे। अब्दुल रहमान बिन औफ रजी अल्लाह तआला ने एक जगह पर ठहरे हुए हैं, दो लड़के हैं, एक का नाम माज है और एक का नाम मुआविज है, 10 और 12 साल के लड़के हैं, दो भाई हैं। अब्दुल रहमान बिन औफ रजी अल्लाह तआला से कहते हैं कि हमें बताइए अबू जहल जो हुजूर का दुश्मन है दिखने में कैसा लगता है। अब्दुल रहमान बिन औफ रजी अल्लाह तआला बच्चों की तरफ देखते हैं, मुस्कुराए, कहते हैं कि क्यों, क्या बात है, तुम लोगों क्यों जानना चाहते हो, तुम लोग तो अभी छोटे हो। तो वो दोनों लड़के कहते हैं नहीं, हमको जानना है कि अबू जहल जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सताता है वो दिखने में कैसा है। उसी दौरान देखने में आता है थोड़ी दूर पे अबू जहल घोड़े पे आ रहा है। अब्दुल रहमान ने देखा कि अबू जहल घोड़े पे आ रहा है। देखते ही अब्दुल रहमान बिन औफ रजी अल्लाह तआला ने कहा कि तुम लोग देखना चाहते हो तो देखो, वो है नबी का दुश्मन जो घोड़े पे आ रहा है। जैसे ही अब्दुल रहमान कहते हैं, माज या मुआविज ऊपर चढ़ जाते हैं कहीं ऊंची जगह पे और एक लड़का नीचे होता है, दोनों तलवारें ले लेते हैं। जब अबू जहल करीब आता है तो ऊपर से एक लड़का हमला कर देता है। जैसे ही हमला करता है अबू जहल नीचे गिर जाता है। जैसे ही नीचे गिरता है दूसरा लड़का अपनी तलवार लेके उसका काम तमाम कर देता है। अबू जहल को मार देते हैं दो लड़के। हम लोगों को मालूम नहीं है अबू जहल का खात्मा कैसे हुआ। अबू जहल का दुश्मन जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दुश्मन था अबू जहल, उसके खात्मे के बारे में हमको मालूम नहीं है। दो लड़के काफी थे, दोनों लड़कों ने अबू जहल का काम तमाम कर दिया। अबू जहल की सांस बाकी थी, अबू जहल कह रहा था हाय हाय मुझे बच्चों ने हलाक कर दिया, काश कि मैं हमजा से मारा जाता, काश कि मैं उमर से मारा जाता, ये क्या हुआ मुझे दो छोटे लड़कों ने मार दिया। ये ईमान का जज्बा है दोस्तों, ये प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने का दर्जा है। जब प्यारे नबी से हम मोहब्बत करेंगे तो खुद ब खुद हमारे अंदर ताकत आ जाएगी और कोई भी ताकत हमारे ऊपर मुसल्लत नहीं हो सकती। इसीलिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से टूट के मोहब्बत करना है। मेरी माएं और बहनों से भी मैं कहना चाहूंगा कि हुजूर से मोहब्बत टूट के करना है। एक जंग का मारका हुआ, एक औरत परेशान है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे हैं, वो मालूम करना चाहती है कि हुजूर कैसे हैं। जैसे ही वो मालूम करना चाहती है थोड़ी देर में कोई आता है, आके कहता है तुम्हारे वालिद इस जंग में शहीद हो चुके हैं, तुम्हारे वालिद का इंतकाल हो चुका है। वो कहती है कि ठीक है, लेकिन मुझको ये बताओ कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे हैं। फिर कोई आता है आके कहता है कि तुम्हारे शौहर को शहीद कर दिया गया, तुम्हारे शौहर का इंतकाल हो चुका है। वो कहती है कि सब ठीक है, लेकिन तुम पहले ये बताओ कि मेरे नबी कैसे हैं। तो वो कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ठीक है। तो वो अल्लाह का शुक्र अदा करती है
फिर थोड़ी देर होता है, कोई आके कहता है कि तुम्हारे भाई इस जंग में शहीद हो चुके हैं, तो कहती हैं कि ठीक है, लेकिन मुझे ये बताओ प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे हैं? बाप शहीद हो चुका है, शौहर शहीद हो चुका है, भाई शहीद हो चुका है, सारे के सारे रिश्ते जा रहे हैं, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वो इतनी मोहब्बत किया करती थी कि वो पूछती है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे हैं? तो कहा जाता है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अच्छे हैं। वो कहती है कि नहीं, मैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखना चाहती हूँ। तो दूर से उसे बताया जाता है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैमे में रहते हैं, उसे जब बताया जाता है तो वो अल्लाह का शुक्र अदा करती है, अल्हम्दुलिल्लाह कहती है। इस तरीके से औरतें भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत किया करती थी। आज क्या ख्वातीन प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत इस तरीके से करती हैं या टीवी से मोहब्बत करती हैं? टीवी से अगर मोहब्बत करते हैं तो अपने घर में वही टीवी का माहौल कायम रखिए, और उसका अंजाम क्या होगा आप तमाम लोग देख सकते हैं। अगर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत है तो कुरान की तालीम को आम किया जाए, घरों में अपने बच्चों के साथ बैठ के बच्चों को भी कुरान पढ़ाया जाए और समझाया जाए कि दीन इस्लाम क्या है और अल्लाह के अहकाम क्या है, उससे हमको बरकत भी मिलेगी। मैं ख़ास तौर पे माओं और ख़वातीन से ये बात कहना चाहूँगा, मेरी बहनों से ये बात कहना चाहूँगा कि अपने घर का माहौल कुरान शरीफ का माहौल बनाइए, अपने घरों से टीवी को दूर करिए, क्योंकि कुरान जब पढ़ेंगे तो इत्मीनान होता है, जैसा कुरान में कहा जाता है अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मईन्नुल क़ुलूब, अल्लाह के जिक्र में ही दिलों को इत्मीनान है, दूसरी चीज में इत्मीनान है ही नहीं। तो हमको बताना है और अहादीस बच्चों को सुनाना है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको किस तरीके से जिंदगी गुजारने का तरीका बताया, ये सब माहौल हमारी माएं और बहनें अगर करेंगी तो घर का माहौल अच्छा होगा और घर में बरकतें आएंगी। नहीं तो ये माहौल हो रहा है कि बाहर तो उनके शौहरें तबलीग करने के लिए निकल जाते हैं, नमाज के लिए जाते हैं, लेकिन अच्छे घरों में भी ये बात देखी जा रही है, सारे के सारे लोग टीवी के सामने बैठे हुए हैं अपने बच्चों के साथ। ये माहौल को ख़त्म करने की ज़रूरत है दोस्तों, ये माहौल अगर ख़त्म हो गया तो इंशाल्लाह कोई भी कौम हमारे ऊपर मुसल्लत नहीं हो सकती, और हुजूर से टूट के मोहब्बत करना ज़रूरी है। टूट के मोहब्बत मतलब बात और ज़ात, बात का मतलब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो अहकामात हमको बताए उस पे अमल करना, और ज़ात से मोहब्बत करना। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसा पहना करते थे, कैसा चेहरा था, कैसा रहा करते थे, कैसा जिंदगी बसर करते थे, वो ज़ात से मोहब्बत। तो हमको बात और ज़ात दोनों से मोहब्बत करना है इंशाल्लाह तो हमारी कामयाबी होगी। कई लोगों को देखा जाता है नमाजों के तो पाबंद है, जैसा कि अभी अभी मौलाना ने कहा कि टोपी के लिए उसको जबरदस्ती की जाती है, टोपी ला के पहनाया जाता है, लेकिन दाढ़ी की जो सुन्नत है, जो बहुत बड़ा गुनाह है, दाढ़ी नहीं छोड़ते उसके बारे में कहा नहीं जाता। और दाढ़ी एक ऐसी सुन्नत है जो कब्र में हमारे साथ जिंदा रहने वाली सुन्नत है, जब हमारा खातिमा होगा तो खबर में हमारे साथ जो जिंदा सुन्नत होगी वो दाढ़ी है, लेकिन दाढ़ी के बारे में हमको कहा नहीं जाता। इसलिए कई लोग नमाजों के तो पाबंद हैं लेकिन उनके चेहरे पे सुन्नत नहीं है। इसका मतलब ये है कि बात से मोहब्बत नहीं, बात से मोहब्बत करते हैं प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात से मोहब्बत नहीं करते। तो हमको बात और ज़ात दोनों से मोहब्बत करना है, जिस तरीके से सहाबा इकराम करते थे, तो इंशाअल्लाह देखिए कि हमारे मामलात कुछ और हो जाएंगे। एक जंग के दौरान जंग-ए-अहद हो रही थी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक गढ़े में उतर गए, जंग के दौरान एक गढ़े में उतर गए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर तीरें बरसाई जा रही थी। अबू तलहा
رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آ جاتے ہیں اور سارے کے سارے تیر اپنے اوپر لے لیتے ہیں, یہاں تک کہ وہ اتنے زخمی ہو جاتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے سے کہتے ہیں, ابو طلحہ بس کرو, تم ہٹ جاؤ, بہت زخمی ہو چکے ہو. ابو طلحہ کہتے ہیں, اے اللہ کے نبی, جب تک میری جان میں جان ہے میں تیریں اپنے سینے پہ لوں گا, اگر سینہ ختم ہو گیا تو میں پلٹ کے اپنی پیٹ دے دوں گا اے اللہ کے نبی, لیکن میں آپ کے اوپر ایک عذر بھی آنے نہیں دوں گا. اس طریقے سے صحابہ اکرام پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کیا کرتے تھے دوستو. تو اسی لیے ہم کو کیا کرنا ہے, محبت کرنا ہے. جیسا قرآن میں آیت آتی ہے, قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور الرحیم. کہہ دیجئے, اگر تم اللہ تعالی سے محبت کرتے ہو تو میری اطاعت کیا کرو, اللہ تعالیٰ تم سے محبت کرے گا اور تمہارے گناہ معاف فرما دے گا, اور اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا اور نہایت مہربان ہے. اس آیت کا مفہوم یہ ہے دوستو. اس لیے ہم کو اگر اللہ سے محبت کرنا ہے تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنا ہے. میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے, اللہ تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنے والا بنائے, اور ہم تمام لوگوں کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والا بنائے. جب تک زندہ رکھے اے اللہ ہم تمام لوگوں کو سنت پر عمل کرنے والا بنا, جب تک زندہ رکھ اسلام پہ زندہ رکھ, اور جب ہمارا خاتمہ ہو ایمان پر خاتمہ ہو اے اللہ ہم تمام لوگ آج تجھ سے توبہ کرتے ہیں, اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دیجئے, اے اللہ ہم تمام لوگ جس طریقے سے یہاں پر آج جمع ہوئے ہیں اے اللہ ہم تمام لوگوں کو قیامت کے دن اپنی جنت میں جمع کریے. اے اللہ جو لوگ اس دین کا کام کر رہے ہیں گریس ایجوکیشنل سوسائٹی کو, اے اللہ اس کو ترقی دے. اے اللہ جو بھی مصیبتیں پریشانی آئیں اے اللہ اسے آپ ٹال دیجئے, اور اس کو اتنا بڑا مرکز بنائیے دین اسلام کے لیے, دعوت کا بڑا مرکز بنا دیجئے. اور جو لوگ یہ کام میں لگے ہوئے ہیں اے اللہ ان کے گھروں میں برکت دیجئے, ان کی اولاد میں برکت دیجئے, ہم تمام کے گناہوں کو معاف کیجئے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین.